மூக்கு சிந்து. ஐயோ ஏமா ட்ரெஸ்ல துடைக்கிற? ஒரு கர்ச்சிப்பை வச்சுக்க கூடாது? எடுத்துட்டு வரல பாட்டி. இந்த பாரு, நீ கையை கழுவிட்டு அப்புறமா ஆனந்துக்கு ஜூஸ் கொடு. இல்லனா உடனே அவனுக்கு இன்ஃபெக்ஷன் ஆயிடும். சரிங்க பாட்டி. சரி, விக்கி எப்ப வருவான்? தெரியல, ஃபோன் கூட பண்ணவே இல்ல. இந்தாங்கம்மா. தேங்க்ஸ். வெண்ணிலா, நான் மாத்திரை சாப்பிடணும், உள்ள போறேன். சரிங்க பாட்டி, நீங்க மாத்திரை சாப்பிட்டு ரெஸ்ட் எடுங்க. நீ மருந்து போட்டுக்கோ. சரி. ஹலோ ஹலோ ஹலோ. குட் மார்னிங் மேடம். மேடம், ஆன்லைன் ஷாப்பிங் விஷயமா உங்ககிட்ட ஒரு நிமிஷம் பேசலாமா? சாரி சார், நான் ஆன்லைன் ஷாப்பிங் எல்லாம் பண்றேன். ஓகே மேடம். ये कैसा परफ्यूम ले आए तुम? जब भी इसे लगाते हो मुझे छींक आती है। अच्छी, अच्छी। हमारे को तो जुकाम हो रखा है, वो भी गंदियाड़ा और बात बात पे आने से छींक। अच्छी, अच्छी। हैं एनी जी, ये क्या हाल बनाया हुआ है एनी जी? अरे क्या हुआ? कौन सी एलर्जी है ये? चक्कर जी। चक्कर जी? ये कौन सी एलर्जी है? ये अच्छी, ये किचन से शुरू होती है। अच्छी, हमारे किचन में तो ऐसी कोई बीमारी नहीं, अम्मी को तो कभी भी नहीं हुई। अरे ले आओ। हाथ धो गई। क्या मुसीबत है भाई? क्या हो रहा है? अरे वाह वाह। रुकी नहीं छीके अभी तक? कहाँ रुकेंगी छीके? पूरे 2 किलो धनिया पीसा है। कल का आपको बहाना मिल गया। बेबी, छीके सोचने से आया करती, सोचना बंद कर तो छीके बंद हो जाएंगी। क्या कर रही हो बाहर? बाहर दूर रहो मुझसे, वरना तुम्हें भी सर्दी हो जाएगी। दूर रहो। शौर्वरी, हम एक दूसरे से प्यार करते हैं, तो सर्दी हो भी जाए तो क्या फर्क पड़ता है? और फिर हमने साथ जीने मरने की कसमें खाई, तो फिर ये सर्दी क्या चीज है? कितना भीग गई हो करना। चलो चेंज कर लो। मैं तुमको पैरों को वो हॉट ऑयल मसाज करती हूँ, करना। I'm okay, ma. Don't worry. मैं जानती। मिस इशिता, आप सचमुच यहाँ हैं? देखिए, हम दोनों को काफी जुकाम हो रखा है। आप हमारे लिए एक मसाले वाली चाय अरेंज कर दी। उनको काफी एक्सपर्टीज है, उन्होंने ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पहले भी हैंडल किए हैं, इसलिए आप हर बात पहले मिस्टर भल्ला से डिस्कस करेंगे, उसके बाद। ब्लेस यू। थैंक्स। यहाँ बेटा, आज की रस्म अच्छे से निभाना। अब ठीक है बेटा? जी। बेटा, ये तो अपशगुन हो गया। पहले हम घर में पूजा करेंगे, उसके बाद मंदिर चलेंगे। ठीक कहा ना? जी। रुंझुन, रुंझुन,
प्लीज मेरी बात सुन ली बस एक बार। चलिए सबसे पहले हम माता रानी की आरती करें। इस साल ये कंबल दान मैंने। आप सब कृपया बैठ जाए। रंजन बेटा, सबको कंबल दे दो। जाओ बेटा, कंबल दान की रस्म शुरू करो।